It's always a pleasure coming here in PICO and giving lectures. Aaj ka jo topic hai wo OCT NGO hai. May I know the kind of audience we have got? How many are consultants? And how many are PG trainees? Bas sari line hi line hai. But theek ho gaya abhi. Ab basically what and if I'm I just want to know how many OCT NGO are in KPK? One. Two or three. And how many have you seen OCT NGOs? Both come. So theek hai. What we are going to do is, the lecture also depends upon what kind of audience. We are going to give you an overview of OCT NGO. And I will start with one example. Okay, jab ye OCT NGO start hui, to maine, jab humne machine AFIO mein lagai, to maine kaha nahi ye kiska main course karke aata hun. So I went to Italy for attending a two day conference hoti hai world OCT NGO ki. To jab main gaya to main sabse front seat pe baith ke gaya, matlab front seat pe baitha tha. Aur end jab khatam hua to jab main sham ko maine kisi se pucha, phone kiya, usne kaha kya haal hai. Maine kaha yaar jis tarah gaya hu usi tarah wapas aa gaya hu, koi samajh mein nahi aaya. So this is how life is. It is always new, knowing a new technology aapko hamesha it takes time to understand this thing. So basically, what I'm going to go is going to go an overview, and I think so. I've got half an hour, sir. Half an hour to give it to you, and you can stop me anywhere you feel like, and we can talk about things. The first of all, I will just go into the history of the things. Ki kya tha kya? OCT NGO is the latest. Initially, kya hua? 2002 ke baad shuru hui humne OCTI. And the first of them was the time domain. And when we called time domain, ka matlab ye tha ki that was the first time jab ye humne pixels jo the, ab you can watch it very carefully ki ye bada difficult aata tha. And it was only in 2006 when we started having the spectral domain OCT, jiske baad abhi jo abhi hume normally nazar aate hain. I'm not going to dwell much about spectral because we have got a separate program on OCT, macular OCT, jisme spectral domain mein aayega. And then it was only 2014 jab humne OCT NGO world mein aayi, and it's hardly even not less than a decade, and only for the last few years jab is pe hum sahi baat kar rahe hain ki ji exactly iske upar academically clinical uses ke 2014 mein clinical start hui in a very few places, and later on it started. So it's a very new technology, and that is why I'm going to dwell upon the basis of this thing. And what is the difference between the two things? Isme, what is the requirement and what it is? Basically, aap dekhen, jo pehle cheez thi, it discusses the normal OCT kya hota hai, it tells us about the structure, the histology of the thing. It tells us ki ji kya layers hain. Aapka jo question about the layers of retina, wo usme question aata hai, aur usme aapko pata chalta hai ki sari layers hain, and then we know about all this thing. I'm not going to dwell on. And then what was one thing which was lacking behind was the retina is not only layers, it is also the blood vessels. And lot of diseases you know have retina mein jo blood vessels are related, which we are going to talk about in later part of the lecture. And that is how it was. And what are the benefits of this thing? It gives us more pathology par chalti hai. We get a good value of money, which we are going to talk later on. Now, what is an OCT NGO? Aapko isko explain karne ke liye ye hai ki ek aapki conventional जो OCT होती है वो ये है कि आपके एक रेज ऑफ लाइट आती है, वो एक स्ट्रक्चर पे लगती है, एंड देन देयर इज अ रेफरेंस, उस पर रिफ्लेक्ट करके रेफरेंस आती है, और जो बिटवीन जो डिफरेंस बिटवीन द टू स्ट्रक्चर्स होता है, दैट इज कैलकुलेटेड बाय द सॉफ्टवेयर एंड टेल्स अस अबाउट कि व्हाट इज द थिंग. लेकिन अभी जो OCT NGO में क्या है, वो बेसिकली ये है कि इट टेक्स two pictures of the structural OCT, that's a B scan usse hum kehte hain, and then the difference between the two is calculated. And how is that calculated? What is that difference? Wo main abhi aapko zara explain karta hu ke it depends on one word, which is motion contrast system, speed and resolution. These are three words which are important,
लेकिन मोशन कंट्रास्ट इज व्हाट आई वुड लाइक टू टॉक अबाउट. एंड व्हाट इज इट? इट यूजेस मोशन कंट्रास्ट टू डिटेक्ट फ्लो फ्रॉम ओसीटी डाटा. अभी इसका मतलब ये है कि ये जो आपकी जो पहली पिक्चर है इसमें मैं बता रहा हूँ कि ये दो ACT2 OCT B स्कैन्स लिए गए. इनकी जो जो इन दोनों को फोटो लिया और उसका जो बीच में से डिफरेंस आया उसको कैलकुलेट किया. इसको एग्जांपल किस तरह किया जाता है, ये मोशन आँख में क्या होएगा. एंड इफ़ यू द मोशन दो स्ट्रक्चर्स की फोटोग्राफ ली गई है, स्ट्रक्चर जो मोशन वाइम वही होएगा, दैट विल बी द ब्लड वेसल्स. ब्लड वेसल्स के में अंदर क्या होएगा, द एरेथ्रोसाइट्स. सो दैट मोमेंट जो है वो दैट विल बी द डिफरेंस बिटवीन टू फोटोग्राफ्स. सो द डिफरेंस बिटवीन दीज टू फोटोग्राफ्स इज व्हाट इज द ओनली द डिफरेंस इज एक फोटो ली उसके साथ दूसरी फोटो ली तो उसमें जो डिफरेंस है इज द ब्लड फ्लो एंड दैट इज द सॉफ्टवेयर कैलकुलेट. इसको एग्जाम्पल किस तरह से, इजी एग्जाम्पल देने का तरीका ये है कि आप समझें जैसे हम वी आर सिटिंग इन फ्रंट ऑफ अ वाटरफॉल. आप सोचेंगे जैसे आप किसी आबशार के सामने खड़े हैं, पानी गिर रहा है. अब आपको सारी चीज़ें स्टैटिक नज़र आ रही हैं, मतलब पीछे उसका पहाड़ है, उसके पीछे जो कुछ भी है वो स्टैटिक है, लेकिन जो पानी है वो मूव कर रहा है. सो पानी ऊपर से नीचे कर रहा है, दैट इज़ द ओनली थिंग विच इज़ द डिफरेंस बिटवीन व्हेन यू आर लुकिंग एट इट. पानी की मूवमेंट आप जस्ट ऑब्जर्व ये देखें कि वो पानी गिर रहा है और दिस पानी जो गिर रहा है इसको मशीन कैलकुलेट करती है कि वो क्या चीज़ है और उसको सॉफ्टवेयर जनरेट करके डिफरेंस ले आती है कि जी कि कैसी ये जो उसका उसको ब्लड वेसल्स में वो बाकी सॉफ्टवेयर है. सो व्हाट वी डू इज़ कि इट रैपिडली एक्वायर्स मल्टीपल क्रॉस सेक्शन इमेजेस फ्रॉम अ सिंगल लोकेशन ऑन द रेटिना एंड फ्लो इज द डिफरेंस इन सिग्नल बिटवीन टू सिक्वेंशियल बी स्कैन्स. जैसे ये मैंने बताया आपको कि दो बी स्कैन्स हैं, इनका जो डिफरेंस आएगा that will be the flow and that is how this is calculated over. The third important thing is ki jo jab wo flow hai, where does that flow occur, and this is the most important thing take home message is ki where will be that flow will be in a normal retina. And aaj ke mera lecture mein aapko sirf main normal retina hi bata dun, I think so that will be the best option ki the do jagah aapko saron ke chitra pratan hai ki which are those two areas. Ek hoti hai aapki choroid mein blood vessels bahut zyada hai, I think so if you remember the anatomy. And then there are the superficial plexus, जहाँ आपकी कौन सी होती हैं सारी आपकी retinal arteries, capillaries वगैरह होती हैं. तो ये normal में आपको नजर आएंगे and that the software makes it a complete structure, वो आपको इस तरह से देते हैं. So this is the basics. So it is basically that motion of the erythrocytes which move around, जैसे कहते हैं. अब इसको क्या करते हैं ना, इस चीज़ को आगे लाने के लिए हमने देखना है कि what is it, what is the machine does, what is it does, it say kehte hain and fast slabs, yani ke it cuts slabs banati hai retina ko structure ko aur uske jo jahan jahan blood vessels hain jahan jahan flow hoega wo aapko wahan wahan detect ho jayega. wo kis tarah se hai, if I show you on this picture, ye picture aapne retina ko kata gaya, I think so, I will come here sir ke paas bhi aati rahe. to isme kya hai, upar aapke superficial vessels hain, niche kya hai, choroid hai और ये कोरोइड की ब्लड वेसल्स हैं. सो व्हाट डज इट डू कि आपको जैसे ही आप एक्वायर करेंगे पिक्चर्स तो उसके बाद ये आपको पिक्चर्स नज़र आ जाएंगी और वो आपको मशीन एक्वायर करके जो इन द एंड आई एम गोइंग टू शो यू हाउ इट इज़ डन कि सुपरफिशियल प्लेक्सेस विच कंसिस्ट ऑफ इंटरनल लिमिटिंग मेम्ब्रेन एंड IPL, उसके बाद आपका आ गया डीप प्लेक्सेस होता है ये जो होती हैं दो, उसके बाद आउटर रेटिनल जोन विच इज़ ए वेस्कुलर जोन जिसमें आपका, और देन वी हैव द कोरियो कैपिलरी जिसमें बैठे. सो दिस इज़ द मेन पिक्चर एंड फास्ट विजुअलाइजेशन ऑफ लेयर्स बेस्ड ऑन रेटिनल एनाटॉमी कि आपको सुपरफिशियल प्लेक्सेस, देन देयर इज अ डीप प्लेक्सेस, देन देयर इज अ वेस्कुलर रेटिना जोन विच इज़ द आउटर रेटिना जिसे कहते हैं, उसके बाद नीचे ब्रुक्स मेम्ब्रेन आ जाएगी और उसके नीचे कोरॉइड आ जाएगा. तो कोरॉइड में ब्लड, सो जहाँ नॉर्मल ब्लड वेसल्स कहाँ होंगी, यू रिमेंबर दिस थिंग, कोरॉइड में आपकी ब्लड वेसल्स होंगी तो वो आपको एन फा ओवरले जैसे मैंने पिक्चर दिखाई तो उसमें वो ब्लड वेसल्स आ जाएंगे सुपर. एंड दिस इज़ व्हाट द मेन एम ऑफ OCT NGO इज़, एंड उन ब्लड वेसल्स में जो जो एबनॉर्मलिटीज आएंगी वो ऊपर वाली नज़र आ जाएंगे, आप डिजीज निकाल सकते हैं और नीचे नज़र आ सकते हैं. सो दिस इज़ द बेसिस ऑफ ऑल द थिंग्स विच वी डू. और इसी को ज़रा मैं रीएम्फसाइज करने के लिए, दीज आर द मोस्ट इम्पॉर्टेंट फोटोग्राफ्स विच वी सी
इन अ केस ऑफ वेन एवर वी डू एन नॉर्मल ओसीटी कि आपको चार लेयर्स नजर आएंगे. सो फिशर कैपिलरी प्लेक्सस जब, और इसमें होता क्या है कि जो आपकी स्लैब कटती है उसका एक आई डोंट नो व्हेदर यू कैन सी इट ओवर हियर और नॉट, सॉरी, जो ये इसमें स्लैब में वो कटती जाती है और आपको डायरेक्शन देती है कि पहले सुपरफिशियल प्लेक्सस आ जाएगा, फिर इसी लाइन में आपकी सेगमेंटेशन आ जाएगी, डीप कैपिलरी प्लेक्सस आ जाएगा, फिर एक और लाइन आ जाएगी, आउटर रेटिना की आ जाएगी और कोरियो कैपिलरी. सो ये आपके साथ सिनोनिमसली चल रही होंगी, यानी कि दोनों चीज़ें साथ साथ यू विल बी एबल टू सी इट. सो यू, इट इज़ बेसिकली, इसको रीड करने का है कि यू हैव टू कोरिलेट द टू पिक्चर्स टुगेदर. यू सी द स्ट्रक्चर एंड यू सी द वेस्टर्न कंपोनेंट टुगेदर एंड देन यू कम टू अ कंक्लूजन कि इसमें इंटरप्रिटेशन ऑफ दैट. सो बेसिकली माई एम इज टू इंटरप्रिटेशन इज शुड बी बेटर ऑफ. तो ये चीज़ आपको पहले समझ आनी चाहिए, उसके बाद हम आगे चलते हैं. अब आपको जैसे मैंने इस जैसे पहले बताया था उस पिक्चर में कि दे आर टू मेन ग्रुप्स ऑफ डिजीजेज इन रेटना. इफ एनीबडी स्टडिंग एनीबडी के एवरीबडी हैज टू स्टडी कि एक आउटर रेटना डिजीजेज हैं विच इज़ कोरोइड बेस्ड एंड विच मतलब ब्रुक्स मेम्ब्रेन के नीचे और ऊपर आउटर रेटना में होती हैं, और कुछ डिजीजेज होती हैं जो वैस्कुलर कंपोनेंट हैं जो ऊपर होती हैं. सो नीचे डिजीज कौन से होती हैं? आपकी एज रिलेटेड मैक्युलर डिजनरेशन. सो ऑल ऑफ देम आर मोस्टली इन द आउटर रेटिनल डिजीजेज. जो सुपरफिशियल होती हैं, जहाँ हम सुपरफिशियल प्लेक्सस की बात कर रहे हैं, वो होती हैं कौन सी? डायबिटिक रेटिनोपैथी, ठीक है ना. तो दीज आर द मोस्ट टू कॉमन थिंग्स जिसमें आपको नजर आते हैं. तो जब हम स्कैन लेते हैं तो व्हाट डू वी नॉर्मली सी? तो फर्स्ट ऑफ ऑल आई थिंक हम एवेल्युएट द ओसीटी एंजियोग्राम एंड बी स्कैन करने के लिए हम फर्स्ट ऑफ ऑल जो हम जब भी हम आउटर रेटना की डिजीजेज को देखेंगे तो फिर आपको पहले ये आपका बी स्कैन है. व्हाट वी नॉर्मली कॉल इट अ बी स्कैन. बी स्कैन में आप देखते हैं क्या प्रॉब्लम है. व्हेन यू सी दिस काइंड ऑफ अ थिंग यू केम आउट यू नो कि देयर इज सम प्रॉब्लम देयर, इट इज नॉट अ नॉर्मल. तो इसको जब आप देखने के लिए द मोमेंट यू आर गोइंग टू गेट इट इनटू योर स्लैब्स यू आर गोइंग टू सी वेरी क्लियरली देयर इज अ चेंज इन द आउटर. दिस इज ये कौन सी वाली हो जाएगी? देखिए सारा जिसमें कुछ चीज़ नजर ना आए ना, कोई ब्लड वैसे नजर नहीं आते, दैट इज आउटर रेटना, ठीक है ना. आउटर रेटना कैसे, तो उसमें आपकी कोई चीज़ नहीं, लेकिन यू सी अ ब्लड वेसल एंड वेन एवर यू सी इन एन ए वेस्कुलर एरिया अ ब्राइट स्पॉट यानी एनी हाइपरफ्लो दैट इज अ लेसी पैटर्न, सो दैट इज एब नॉर्मल. इसी तरह जैसे आपको मैंने नॉर्मल दिखाया तो आप इधर भी देख सकते हैं कि थोड़ी सी पैटर्न आ रही है कोरोइड में. सो दैट शोज दैट इज अ केस ऑफ एन एम. इसी को मैं जरा आगे चलता हूँ. सो यू एवेल्युएट द ओसीटी एंजियोग्राम विद द बी स्कैन. सो ये दीज टू आप एक साथ देखते हैं. नेक्स्ट स्टेप आप क्या करते हैं कि आप फिर उसको एवेल्युएट उसको जरा फर्दर करने के लिए आप देखते हैं कि आप एक स्कैन आप लेते हैं इधर से एंड देन यू सी दिस इज इन द आउटर रेटना एंड व्हेन यू गो डाउन इन द इसमें ये दोनों आपको इस तरीके से ये आपको एक आती है ग्रीन रंग की और एक आती है रेड रंग की. तो ये आपको बताती है कि ये किस एरिया की आपकी बी स्कैन जैसे ना ओवरले ये इसे ओवरले हम कहते हैं, ठीक है ना. एंड फास्ट ओवरले होता है जिससे हमें पता चलता है कि ये कौन सा एरिया है. एंड दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट विच आई एम गोइंग टू शो यू लेटर ऑन कि जिसमें हमें आर्टिफैक्ट्स और फास्ट पॉजिटिव्स भी आते हैं वो किस तरह से होते हैं. तो ये इन दो एरिया को आप बहुत ज़रूरी से देते हैं, ठीक. और इसी तरीके से तो आप अंदाज़ा लगाते हैं कोरियो कैपिलरीज में इन्वॉल्वमेंट है या आउटर रेटना में. और नेक्स्ट होता है इसी तरह से एक होता है कि जैसे आप जब बी स्कैन विद फ्लो ओवरले, व्हाट इज़ द फ्लो ओवरले? वो फ्लो ओवरले वो चीज़ है जिसमें मैंने आपको बताया था आपको आपको बी स्कैन नजर आएगा और जिसमें आपको रेड निशान नजर आएंगे. दैट रेड निशान आर द ब्लड वेसल्स एंड इफ दे आर एट अ नॉर्मल पोजिशन इट्स नॉर्मल, इफ दे आर नॉट एट अ नॉर्मल पोजिशन. तो इसमें आपको जैसे ये दिस इज नॉट द केस जो हम पहले देख रहे हैं, लेकिन आप इसको देखें इसको देखें तो ये एक क्या है? पीडी. लेकिन आप इसमें देखेंगे कि जब आपके देखेंगे ओवर जब फ्लो ओवर ले में या कोई ब्लड वेसल आपको नॉर्मल नजर नहीं आ रही, सो देयर इज नथिंग टू वरी अबाउट. लेकिन आप जब हमारा केस है जो पिछला हमने दिखाया उसमें आपको ये रेड नज़र आ रहा है, दैट मीन्स देयर इज अ ब्लड विच इज एबनॉर्मल प्लेस. सो दैट इज अ साइन ऑफ न्यू वेस्कुलर और मैक्युलर न्यू वेस्कुलराइजेशन. सो इस तरीके से आपको उसके तहत अगेन आपको ये एक और फोटोग्राफ दिखा रहा हूँ जिसमें ये है कि आपको आप जब ओवरले को डालते हैं इधर आप देखेंगे तो ये ब्लड वेसल आई है, ये आपको रेडनेस आई है विच विल गिव यू एंड इट शुड बी इमीडिएटली जब उसी को आप फोकस करेंगे तो आपको द फ्रंट ऑफ द न्यू वेसल्स आर सीन.
एक और केस में इसी तरह आपको न्यू वेसल्स नज़र आ रही हैं, ब्लड वेसल्स, और जब आप उसी लेवल के जब सेगमेंटेशन में करेंगे तो आपको ये चीज़ नज़र आ रही होगी, विच इज़ अ न्यू वेस्कुलर मेम्ब्रेन. सो दिस इज़ हाउ यू कैलकुलेट, यू सी इट ऑन एंड व्हाट आर द बेनिफिट्स. जो मैं सबसे बड़ी बात है, ऑल ऑफ दिस थिंग आर डन. क्या सबसे बड़ा बेनिफिट है? एनीबडी? नॉन इन्वेसिव. ठीक है ना, जो हमने जिक्र किया कि नॉन इन्वेसिव है, कोई दाई नहीं लगाई, कोई आपने पेशेंट दिया. एंड अदर थिंग वेरी इंपॉर्टेंट, हाउ मच टाइम हैज टेकन इट. आपको मैं आखिर में एक रियल टाइम उस दिखाऊंगा जो हम वीडियो में अपने क्लिनिक से लेके आया हूँ, कि जिसमें इट विल हार्डली टेक अ मिनट फॉर यू टू डू ऑल दिस थिंग, एंड यू कैन चेक, वैलिडेट, ट्रेंड सेटिंग, फ्यूचर, एवरी थिंग कैन बी डन ओवर देयर. इट इज़, बट द ओनली थिंग इन आवर पार्ट ऑफ द वर्ल्ड इज़ द कॉस्ट, बट वी हैव टू सी के. अच्छा, उसके बाद क्या आ गया कि हमने हर चीज़ के में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स ही होती हैं. उसमें दो तीन चीज़ें मैं बताता हूँ. इट्स नॉट टू, इट्स ऑलवेज डिफ़िकल्ट. मैं जब मतलब हम इसमें खुब गए थे और हमें ज़्यादा प्रॉब्लम, लेकिन दिस थिंग यू हैव टू रिमेंबर, कि दीज आर थिंग यू हैव टू रिमेंबर वेन यू आर एग्जामिनिंग दिस थिंग. उसको जस्ट, इट इज़, इट्स ओनली आफ्टर यू डू इट योर सेल्फ दैट यू आर गोइंग टू लर्न दिस थिंग. लेकिन जिसमें है कि जो इम्पोर्टेंट, सॉरी यहाँ था मैं, हाँ, तो पहले जो आता है शेडिंग आती है. वर्ड एक आता है फास्ट नेगेटिव, यानी कि जो चीज़ नहीं है लेकिन आपको फील होती है कि वहाँ है. तो उसमें सबसे बहुत ये आता है कि जैसे आपको ये एक शेडो है, ये जो था आपको नज़र आ रहा है, ये शेडो क्यों आया? आप समझ लेते हैं कि कुछ चीज़ हो सकती है, कुछ उसकी वजह से है कि इफ़ यू हैव गॉट इन एनी केस ड्रूजन है, कहीं हेमरेज है, तो जो रेज ऑफ लाइट जब आती हैं जो ड्रूजन या हेमरेज के ऊपर से गुजरती हैं, तो वो एक शेडो देता है. वो शेडो जो होता है वो आपके इमेज के ऊपर आता है एंड गिव यू दिस हाइपोफ्लोर, दिस हाइपर काइंड ऑफ अ थिंग विच कैन गिव यू अ सस्पिशन ऑफ एनीथिंग रॉन्ग. तो दिस इज़ अ फॉल्ट विच को आपको रिमेंबर होना चाहिए कि ये चीज़ें हो सकती हैं. इसी तरह से जब बहुत ज़्यादा हेमरेज होए, वो कैन ऑल्सो गिव यू एन इम्प्रेशन. लेकिन जब आप उसी को ओवरले के साथ करते हैं तो यू कैन मेक आउट कि क्या है. तो यू हैव टू रिमेंबर दिस थिंग, इट कैन, शेडिंग कैन अफेक्ट योर रिजल्ट. अब जैसे एक और कंडीशन में आपको बताता हूँ, अभी आपको इस कंडीशन में आप इसको देखें, विच इज़ वेरी कॉमनली सीन, कि जब आप, ये आपको एक, आप जब कोरियर के पैल, ये वो वाला है जो कोरियर के पैल का आपको नज़र आती है ब्लड वेसल्स, और आप कहते हैं कि ये तो न्यू वेसल्स नज़र आ रही हैं, और जब आप उसको क्लिनिकली देखते हैं तो आपको ऐसी चीज़ नज़र नहीं आता. ये कौन सा केस है? दिस इज़ अ केस ऑफ ड्राई एएमडी. नाउ व्हाट आई एम ट्राइंग टू शो यू कि व्हाट हैज़ हैपेंड. अब आपको ये लग रहा है कि यहाँ ये न्यू वेसल्स हैं. डू यू थिंक सो इट्स न्यू वेसल्स? कोरियल न्यू वेसल्स, इट इज़ पॉसिबल, लेकिन हाउ यू कैन डू. अब मैं इसको एक और इसकी पिक्चर देते हैं. इसमें आपने होता क्या है कि व्हेन यू टेक अ बी स्कैन, तो आपको ये नज़र आ रहा है कि यहाँ आपको न्यू वेसल्स नज़र नहीं आ रही, लेकिन यहाँ कुछ चीज़ होता ये है कि जब व्हाट डज हैपन इन द एएमडी में, आपका ड्राई एएमडी में, कि कोरियो कैपिलरीज की वेसल्स जो होती हैं वो ख़त्म हो जाती हैं, एट्रोफी जाती हैं, और जो डीप वेसल्स होती हैं कोरोइड की वो ऊपर की तरफ आ जाती हैं, एंड देयरफॉर दे आर सीन इन द सुपरफिशियल कोरियो कैपिलरी लेवल. सो दिस इज़ अ वेरी कॉमन फाइंडिंग. सो यू हैव टू, हर चीज़ जो है ना दुनिया में भी ऐसी चीज़ नहीं बनी है, यू हैव टू कोरिलेट. जब हर आप वेदर इट्स अ रेडियोलॉजी रिपोर्ट और वेदर इट्स एनी एमआरआई रिपोर्ट लिखते हैं, प्लीज़ कोरिलेट क्लिनिकली. तो दैट इज़ व्हाट द मीनिंग इज, कि आप इसको कोरिलेट करें कि पेशेंट के साथ भी देखें, और अगर उसको ड्राई एएमडी है एंड यू हैव सीन कि उसके में ड्राई एएमडी के साइन है, तो आप ओसीटी करेंगे तो उसमें ये फाइंडिंग है, तो यू डोंट मेक देम, लेबल देम एज न्यू वेसल. एक तो ये है, एंड दूसरा यू कैन ऑल्सो सी कि ओवरले में आपको कोई ब्लड वेसल नज़र नहीं आती. एक और चीज़ है प्रोजेक्शन. व्हाट डज इट प्रोजेक्शन मीन, कि जब रेज ऑफ लाइट आती हैं तो आपका, आपको मैंने बताया था कि सबसे पहले रेटना में क्या आएगा, पहले ब्लड वेसल्स जाएंगे सुपरफिशियल, उनका जो अक्स पड़ता है वो जाके पीछे कोरियो कैपिलरीज में पड़ जाता है, और जो कोरियो कैपिलरीज में पड़ता है, यानी कि ये आपका फ्रंट सुपरफिशियल प्लेक्सस है, यहाँ से रेज ऑफ लाइट की जो ये ब्लड वेसल थी, इसका अक्स पड़ा कोरियो कैपिलरीज के एरिया में, उस लेयर में, तो वो आपको अगेन दिस इज़ अ प्रोजेक्शन विच गिव्स एंड यू फील कि दिस अ न्यू वेसल, जहाँ नहीं होनी चाहिए ऐसी. तो दिस इज़ अनदर थिंग, न्यू मशीन आर ट्राइंग टू कट दिस ऑफ थिंग, लेकिन दिस आर थिंग विच आर अवेलेबल एंड यू हैव शुड हैव टू कीप इन माइंड. शेडिंग, न्यू वेसल, जैसे मैंने कहा एज मैकुलर डिजनरेशन में, ड्राई आई में, और तीसरी चीज़ ये है प्रोजेक्शन जो आपने उसे करता है.
अगर आप प्ले विद इफ यू प्ले विद द मशीन इट इज पॉसिबल टू सी इट बट इफ यूर टेक्नीशियन और समबडी इज डूइंग इट कम अप विद दिस थिंग यू हैव टू टेक नोटिस ऑफ दिस थिंग्स ये तीन चार चीज़ें इसी तरह से सेगमेंटेशन लेयर्स आई विल नॉट गो इनटू ड्वेल इन लॉट ऑफ दिस थिंग लेकिन सेगमेंटेशन है कि अगर आपकी मशीन ने आपके ये लाइंस ठीक नहीं की हुई तो व्हाट इज गोइंग टू हैपन उसमें ये होएगा कि देखें इस एरिया में आपको लगता है न्यू वेसल है आपको क्रैंड न्यू जब उसने ज़रा उसको नीचे ले गया यहाँ आपको थोड़ा नज़र आया जब बिल्कुल आखिर में पहुँच गया तो आपको नज़र आता है कि यहाँ सिर्फ एक होल सा है रीज़न इज़ कि अगेन दिस इज़ अ बायलोब पीईडी ठीक है विच हैज़ गॉट नो न्यू वेसल्स लेकिन इट गिव्स एन इंप्रेशन कि तो अगर आपकी सेगमेंटेशन लाइन्स ठीक नहीं है तो आपको ये प्रॉब्लम हो सकती है सो ये दीज आर ऑल द थिंग्स जिसको आपको यू शुड हैव टू रिमेंबर दिस थिंग्स Again, same the things which I will not going to repeat. Now, let's apply all of this thing clinically. किस तरह से नज़र आते हैं जो मैंने वो बात की थी बिकॉज आई जस्ट वॉन्ट टू री एम्फेसाइज ऑन द वन एस्पेक्ट ऑफ दिस थिंग कि जी आप यू रिमेंबर दिस थिंग अगेन कि वी हैव गॉट द आउटर रेटना एंड वी हैव द कोरॉइड और इसकी मैं ज़रा ज़्यादा एग्जाम्पल्स दूंगा बिकॉज दीज आर द वंस विच आर मोर कॉमन एंड दिस इज द पिक्चर इन अ नॉर्मल बी स्कैन कि आप क्या होता है नीचे आपको इसको री एम्फेसाइज करने के लिए कि आपको इनर रेटना है फिर आउटर रेटना है एंड कोरॉइड है सो आउटर रेटना इज कौन सा एरिया है विच इज़ ए वेस्कुलर जोन इसमें आपको जब बी स्कैन की फोटोग्राफ आती है वो भी डार्क होती है और जब आप ओवरले करते हैं इसमें कोई ब्लड वेसल्स नहीं होती हैं और कोरॉइड के हमें पता है कि एक स्पेसिफिक पिक्चर स्पॉन्जी कहेंगे पिक्चर देती है लेकिन उसमें न्यू वेसल्स आपको नज़र नहीं आती जैसे ऊपर आती हैं सो दिस इज़ द मेन थिंग विच यू रिमेंबर सो ये आपकी वो पिक्चर आ गई है कि आउटर रेटना में किस तरह की पिक्चर आएगी जिसमें बिल्कुल डार्क ब्लैक होएगा ठीक है और वाइल इन केसेज ऑफ कोरिया के पहले ये स्पॉन्जी काइंड ऑफ अपेयरेंस इस तरह से आएगी ये हर पिक्चर आपकी एक नॉर्मल पेशेंट की इस तरह से होगी एंड इफ दिस एनी थिंग एज कमिंग अप दर इज समथिंग रॉन्ग इन दिस पिक्चर तो आउटर रेटना डिजीजेज की वजह से जो सबसे इंपॉर्टेंट है एज इज मैक्यूलर डिजीजन आई थॉट कि आई जस्ट एम्फसाइज ऑन फ्यू ऑफ दीज कंडीशन सो दैट आपको इस टाइम ब्रैकेट में इतना ही आता है आपको ये याद रखें अभी हम ओसीटी एनजीओ की वजह से नो वी आर एबल टू डायग्नोज AMD according to the types, ठीक है ना एंड वो क्या टाइप्स हैं यू रिमेंबर दिस थिंग देयर इज अ कल्ट देयर इज अ क्लासिक देयर इज अ रैप एंड देयर इज अ मिक्स्ड ये चार ग्रुप्स हैं हमारे पास ठीक है तो इन सारों को देखते हुए हमें ये देखना है कि इसमें कौन से है वट इज़ द इम्पोर्टेंस ऑफ अ कल्ट कोई एनीबडी को कैन एनी पार्ट टू PG ट्रेनी जिसने FFA करता है अब मैंने हिंट भी दे दिया FFA कितनों ने किया हाथ खड़ा करो एक बंदे ने नहीं किया FFA मैं लेट मी टेल यू मैं कभी ज़िंदगी भूल सकता मैं पहला दिन जैसे SHO बना मुझे कहा गया इंग्लैंड में था उस वक्त मैं पहला दिन था तो उन्होंने कहा कि आज तुम जाओ जाके FFA कराओ अ डॉक्टर यूज टू गो देयर एंड यू टेक्नीशियन वॉज सिटिंग इन दैट थिंग एंड आई वॉज सपोज टू गिव द इंजेक्शन इंग्लैंड में इंजेक्शन जो होता है IV जो होता है वो सिर्फ डॉक्टर देता है सर दाऊद याद करेंगे तो वो सबसे हमारा एक मैं पहला दिन गया और जिसको मैंने पहला इंजेक्शन लगाया इतनी अभी तक मुझे याद है वो इतनी मोटी लेडी थी वो जैसे उसे लगाया तो ठुस करके गिर गई नीचे मेरा वो पहला दिन था कोई इंश्योरेंस नहीं हुई थी पता ही कुछ नहीं था मैंने कहा बस मैं तो गया अच्छा मैंने कहा अच्छा मुझे कुछ समझ ना आई क्या वो सब SHO ऑफ्थाल्मोलॉजी आपको पता ही है हम सारे बाठेर ग्रुप के जिसको अभी तो आप लोग ये मतलब हम तो CPSP में वो अभी कोशिश कराते थे क्रैश कोर्स भी कोई नहीं होता था मैंने कहा तो बस आज तो मेरी फ़र्क हूँ मैं पहला दिन पहला घंटा और वो तो वो गिरी नीचे तो हमने उसे सीधा सीधा किया तो मैंने कहा क्रैश कॉल एक ही हमें चीज़ पता थी क्रैश कॉल इधर से डॉक्टर धड़ल धड़ल करते आए तो वो उसको टांगी शांगी तो बस इसके भी अटैक था तो मैं मतलब मकसद कहने का है कि मेरा वो FFA कभी नहीं भूलता तो यू शुड बी डूइंग इट योरसेल्फ एंड दैट इज़ हाउ आई लर्न FFA एंड दैट इज़ हाउ आई लर्न दिस थिंग ये मैं ये नहीं दिस इज़ द फर्स्ट एंड उसके बाद कभी ऐसा नहीं है लेकिन दिस इज़ हाउ आई लर्न तो मकसद है कि FFA में एक जो आपसे जो बात करनी थी वो ये है कि FFA में जो अकल्ट विच इज़ द मोस्ट कॉमन टाइप is the most difficult to elicit in FFA जिसके लिए सबसे ज़्यादा हम FFA बात करते हैं कोई कर्ल्ट नहीं नज़र आती और ये जो है ना OCT NGO is the most best thing for OCT a cult का क्या मतलब है कि वो न्यू वेस्टर मेम्ब्रेन जो ब्रुक्स मेम्ब्रेन के नीचे होती हैं क्लासिक वो हैं ये जो नंबर जो आउटर रेटना में होता है न्यू वेसल्स ठीक हो गया जी मिक्स्ड वो हो गया जो ऊपर नीचे हो गया ठीक हो गया एंड व्हाट इज रैप हाँ जी एनीबडी
आरएपी से बनता क्या है? हाँ जी, किसने बोला ये? हाँ जी, आगे कहाँ से कहाँ गया? इसमें कहाँ आएगा? इसमें ये खासियत है कि ये रैप जो है, इट स्टार्ट फ्रॉम द इनर रेटिना एंड इट हैज द पोटेंसी टू गो डाउन अप टिल टू द कोरॉइड, यानी ऊपर से शुरू होकर ये नीचे जाता है, यानी ये वेस्टलर लियन है विच हैज द एबिलिटी टू इवन हैव एन एनास्टोमोसिस विद द कोरॉइड. सो ये चारों कंडीशन जो है ना, दिस इज द बेस्ट वे ऑफ डिस्क्राइबिंग देम ऑन एन OCTA. बाकी सेंट्रल सीरियस रेटिनोपैथी पिगमेंट वो मैं आपको बता देता हूँ. तो इसको जरा हम बताते हैं. दिस इज़ अ पिक्चर टेकन फ्रॉम अ बुक विच इज़ टेलिंग अस कि जी एक विजन रिड्यूस हुई है, एक मेल था और उसमें आप जब हम इसे देखते हैं तो उसमें आपको साफ नज़र आ रहा है कि RP, ये ज्योग्राफिक आट्रोफी है, SICK-P, ये जो है ना नॉर्मल बी स्कैन में क्या नज़र आ रहा है, ठीक है. और जब हम इसके देखते हैं कि क्या इसमें कुछ CNV है या नहीं, इसमें आपको वो नज़र आ रहा है सारी चीज़ें, और जब आप देखते हैं तो आपको क्या नज़र आया? ओह, इसमें ये बेसिकली इट शुड नॉट बी अ नॉर्मल रेटिनल वेस्कुलर. इसमें अगर आप देखें, ये स्लाइड गलत आ गई है, तो यू वुड हैव बीन एबल टू सी किस जगह न्यू वेसल होनी चाहिए इस केस में. एंड दिस इज एन एग्जाम्पल ऑफ अकल्ट. ये किस लेयर में होनी चाहिए? वेरी गुड. सो इफ अगर आपने ये कह दिया तो मेरे पैसे पूरे हो गए हैं, पैसे, ठीक है ना. सो दिस इज व्हाट इट इज, ठीक है, दिस इज हाउ वी कैसे. अब एक और ये फोटोग्राफ ले रहे हैं, इसमें भी ये एक बंदा है, उसको ये आपको थोड़ी सी हिस्ट्री देता है कि आपको ये थोड़ी सी आती है. नॉर्मल बी स्कैन वाले इस पेशेंट को हम कहते हैं फारग है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, तुम आओ, क्या दोगे इसको? एम्सलर ग्रिड दे देंगे आप, उसे कहेंगे कि जी देखते रहोगे, बढ़ेगा कुछ, देखा जाएगा. लेकिन जब आप इसको इलाज करते हैं, आपको फील होता है कि इसकी ज़रा सेरिटेशन ऐसे ऐसे हैं, तो ये इसको क्या करना चाहिए? तो उसको जब आपने देखा तो व्हाट वी सी कि जी आपको ये एक हल्की ऐसे, इसे कहते हैं व्हाट दे से बेबी कोरॉइडल न्यू वेस्कुलर मेम्ब्रेन, द बेबी इज कमिंग अप, ठीक है ना. तो ये आपको नज़र आती हैं एंड यू कैन स्टार्ट, यू सी ट्रीटिंग दिस काइंड ऑफ अ केस विद एन एंटी वेजेफ एजेंट एंड ट्रीटिंग दोज केसेस जिसमें हेमरेज हो जाता है इज मेक्स लॉट ऑफ डिफरेंस. सो इफ़ यू आर एबल टू get these patients at this stage, I think so we have done a wonderful job. इसी तरह I will not go into detail कि angiolytic trends analysis, angioanalytic का मतलब ये होता है कि आप आगे उसको observe करते हैं, injections लगाते हैं, देखते जाते हैं कितनी new vessel बन रही है, तो उसको ये भी data आता है, numerical data बन जाता है. इसी तरह flow जितना आता है कि कितना फ्लो है, इसको आप कैलकुलेट कर सकते हैं और यू कैन कीप अ वॉच ऑन योर पेशेंट्स के जीव किस तरह से मेजरमेंट्स आप फ्यूचर ट्रीटमेंट के हिसाब से कर रहे हैं, ये भी उसी तरह का एक फॉलोअप है. आई थिंक सो, जस्ट टाइम कम हुआ है तो मैं स्किप करता जाता हूँ. अगेन अभी ये एग्जांपल आपको देता हूँ, जो मैंने कहा था कि ये कौन सी, एक आपने किया डार्क स्पॉट वाला पेशेंट आया, उसने आपको दिखाया कि आपने जब ओवरले किया, फ्लो ओवरले, नॉट रिमेंबर दिस वर्ड, बी स्कैन विद फ्लो ओवरले, दिस इज नॉट गोइंग टू बी सीन इन अ नॉर्मल OCT जो आप कहते हैं, दिस इज ओनली सीन OCT A में नज़र आएगी फोटो, ये याद रखें. तो आपको एकदम ये एक नॉर्मल आई में नज़र आ रहा है, इधर देखें आपको नज़र आ रहा है, जैसे ही आपको नज़र आए आपको है, जब आप इसकी दूसरी पिक्चर्स लेते हैं यू आर एबल टू सी द आउटर रेटना एंड कोरियो कैपिलरीज. सो व्हाट डज इट मीन, ये कौन सा वाला हुआ? दोनों हुए थे, मिक्स भी हो सकता है, ठीक है ना. लेकिन आपको इसमें बेसिकली, मैं अभी कन्फ्यूज नहीं करता, बेसिकली दिस इज द आपका क्लासिक पैटर्न, ठीक है. अब ये एग्जाम्पल देखें, इसमें आपको नॉर्मल फोटोग्राफ की, आपने FFA किया, FFA में आपको पता नहीं चल रहा है कुछ हो रहा है, जब आपने उसमें डाला क्या नाम है उस पर OCT NGO में आपको ये देखें कि ये लेयर नज़र आ रही है, और उसके बाद आपको ये देखें ओवरफ्लो आ रहा है, तो रेड इज़ द साइन ऑफ अकल्ट वाला है और येलो इज़ द क्लासिक. सो दिस इज़ अ केस ऑफ मिक्स्ड, यानी दोनों ऊपर नीचे आपको नज़र आ रहे हैं. इसी तरह आपका एक और केस है जिसमें आपने जब FFA किया, नो FFA में आपको एक जस्ट ये लीकेज नज़र आई, ठीक है, इट इज़ अ हॉट स्पॉट, ठीक है. पेशेंट आया विद अ स्लाइट ब्लरिंग ऑफ VN एंड स्लाइट, उसको जब आपने की फ्लोसिन OCTA किया तो आपको OCTA किया तो आपको ये नज़र आई, एक छोटा सा स्पॉट इन द किधर, डीप रेटना में, आउटर रेटना में भी आपको नज़र आ रहा है, ये सारा नज़र आ रहा है. तो ये दीज आर ऑल एक्सटेंडिंग अप एंड आ रहे हैं, ठीक है जी. ये भी आ रहा है, ये Type 3 है, ठीक. तो ये जो आपका जो Type 3 कौन सा है,
रैप, ठीक है. सो दिस इज हाउ इट गोज. समथिंग इट मे गो ऑल द वे फ्रॉम द रेटना अप टू ऑल द एक्सटेंट. सो दिस इज हाउ यू कैन सी अ रैप एंड दिस थिंग. नेक्स्ट इज सेंट्रल सीरियस क्रोटिक रेटिनोपैथी. नॉर्मल केसेस में आपको पता है हमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती, हम कहते हैं पेशेंट ठीक रहो, लेकिन दोज हुआ रिकरेंट केसेस में ये प्रॉब्लम पड़ सकती है. एंड इफ यू सी, यू कैन सी ऑन अ फ्लोरेसेंट एंजियोग्राम, यू डोंट सी एनीथिंग ऑन दीज फोटोग्राफ्स, लेकिन जब ओसीटी एंजियो करते हैं तो आपको उसमें न्यूरेट्रल मेम्ब्रेन नजर आ जाती है. एंड दैट इज द केसेस इन विच यू हैव टू गिव एंटी वेजेफ. सो इट इज़ वेरी इजीली डायग्नोज ऑन दिस थिंग. ठीक. अगेन ये भी उसी तरह केस है, आई जस्ट गोइंग टू स्किप इट अप. इसी तरह पिगमेंट एपिथेलियम डिटैचमेंट होती है, उसमें भी आप नॉर्मली हम जब देखते हैं जैसे इस केस में है जिसमें आपको ऐसे नज़र आते हैं, आप कहते हैं कोई नहीं, वी नॉर्मली डोंट गिव देम एनीथिंग, इनको हम ऑब्जर्व करते हैं. लेकिन इन सम ऑफ दिस केसेस जब आप लॉन्ग टर्म देखते हैं पीईडीज में, तो यू कैन सी कि आपको ये ऐसे न्यू वेस्कुलर मेम्ब्रेन्स उनके अंदर नज़र आ जाती हैं. एंड दीज आर द केसेज विच यू कैन ट्रीट. सो यू कैन अर्ली ट्रीटमेंट में, अगेन अनदर एग्जाम्पल, यू एंड विद पीईडीज यू कैन ऑल्सो सी. सो ऑल ऑफ दीज कंडीशन आर दोज जिसको हम पहले फ्लोरेसेंट एंजियोग्राम या क्लासिकल ओसीटी जो होती थी उसमें से हम इन्हें मिस करते थे, एंड ओसीटी एनजीओ में हम पकड़ लेते हैं, देख लेते हैं. एंड दीज आर द केसेस इन विच यू गिव अर्ली ट्रीटमेंट एंड द विजन कैन बी रिस्टोर्ड बैक. अच्छा जी, अब ये इसी का एग्जांपल दे रहा हूँ. ये चार स्कैन्स मैं आपको दे रहा हूँ, ठीक है. चारों स्कैन की वीएन 2020 है, 6x6 है, और आप जब चारों में देखते हैं तो आपको कोई ऐसी फाइंडिंग नज़र नहीं आती. मतलब मेरे पास भी आए तो मैं क्लिनिक में कहूँगा हाँ आपको प्रॉब्लम हो सकती है, एमजे ग्रेंट देंगे, उन्हें कहेंगे जी कोई प्रॉब्लम है तो आप आ जाना, डिस्टॉर्शन हुए. लेकिन जब आप इन सारों को देखते हैं तो यू कैन फाइंड आउट एक्सेप्ट फॉर द फर्स्ट वन, आई एम नॉट गोइंग टू टेल, लेकिन तीनों में मेम्ब्रेन्स बन रही हैं, बेबी मेम्ब्रेन्स जैसे कहते हैं. एंड दीज आर द वंस व्हिच यू कैन डू ट्रीटमेंट एंड दे कैन गेट बेटर. जो डिफरेंट मशीन्स हैं इसमें डायबिटीज़ के मैसेज, बिकॉज इट्स नॉट पॉसिबल टू गिव एवरीथिंग. डायबिटीज़ के वेस्कुलर लियंस में जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आ गई है वह एस्टिमेशन ऑफ फैज मेजरमेंट्स है. दिस इज द लेटेस्ट ट्रेंड विच इज़ कमिंग अप कि आपको सबसे पहले हम कहते हैं कि जी बैकग्राउंड डायबिटिक रेटिनोपैथी होगी, फलाना डिमकाना हो गया. लेकिन अभी जो लेटेस्ट चीज़ें जिस पर काम हो रहे हैं कि जो फैज, व्हाट इज़ फैज, वेस्कुलर क्या है, ए वेस्कुलर जोन, ठीक है ना, इसको ऑब्जर्व करें. और अगर डायबिटीज़ में अगर ये कम से जो एक साइज़ है उसे बढ़ता जाए, दैट इज़ द फर्स्ट साइन ऑफ डायबिटिक रेटिनोपैथी विद द पेशेंट गोइंग रॉन्ग. Either you treat him with medical treatment or kya karna hai, kya nahi karna hai, lekin this is the first time, this is where we are heading towards, and this is how it has been assessed along with microaneurysms, capillary dropouts, ye sab kuch aapko in mein aata hai, which is the work has been carrying on. To change over the time, aapko jaise ye picture nazar aayi hai ki 2015 mein kya tha, 16 mein kya, 17 mein kya, to ye badhta ja raha hai. The sign, jitna ye badhta jayega, FAS, that means the capillary dropouts ho rahe hain, capillary ischemia ho raha hai, so these are the things which can be. ये सारी असेसमेंट यही हैं, और उनमें देखा गया कि माइल्ड पहले था, मॉडरेट सिवियर में बढ़ता है, जितने में ज़्यादा होएगा उसमें काम होगा. सो दीज आर द वेज यू कैन मेजर इट. इसी तरह वेसल्स हैं जैसे वो ये, और उसका डेंसिटी मैप्स आते हैं जिसमें ये सारी चीज़ होती हैं जिसमें आपको पता. सो आई एम जस्ट गोइंग टू स्किप ऑल दिस थिंग एंड आई एम जस्ट गोइंग टू गिव एंड अप विद दिस क्विक व्यू रिपोर्ट जिसमें रेटिनल आपको जो पिक्चर मिलती है आपको रीएम्फसाइज करते हैं इस तरह की आपको पिक्चर मिलेगी जिसमें आपको ये चार जो हमने बात की, ये आपका ओवरफ्ले वाला आ गया, ये स्ट्रक्चरल आ गई, और इसमें बाकी डेंसिटी लेयर्स होते हैं जिसके साथ आप देख के फैसला कर सकते हैं. आई विल एंड विद वन वीडियो. मैंने ऐसे किया एंड आई विल पहले आप देखें ताकि उसके बाद मैं आपसे खुद पूछूंगा कि एक क्वेश्चन पूछूंगा. यार चलाना किस तरह से, एंड दैट विल एंड इससे पहले कि यही बात करना. ये कल शाम को जब मैं, इसकी बड़ी एक हिस्ट्री है, आवाज़ है इसमें साउंड. हुआ ये कि मेरे टेक्नीशियन है एंड वन इज़ माय इंचार्ज, क्या कहते हैं, डायग्नोस्टिक का. तो मैंने उसे कहा कि यार काश ये आवाज़ आ जाए ना, तो लेकिन मैंने उसे कहा कि यार मेरा ख्याल है बेस्ट ऑप्शन है कि तू एक वीडियो बना के ना मुझे दे दे कि हाउ यू डू इट. अगर ये आवाज़ आ गई ना, तो जब मैंने तो ये लेक्चर तो मैंने तैयार कर बैठा था, तो मैंने कहा यार अगर ये सिर्फ मैं ये दो मिनट की लगा देता ना तो मुझे इतनी बोलने की ज़रूरत नहीं होती. तो यू द पॉइंट इज़ दिस कि यू कैन ये चलने दें, अभी मैं खुद अभी बताता नहीं, आप जस्ट इसको चल रही है.
जैसे मैं अभी एक्सप्लेन करता जाता हूँ, ठीक है, सॉरी मैं फिर उसे बात हूँ कि ये आप हमने कहाँ पहुँचे, आपने पता है पहले देखा ये पेशेंट को हमने बिठा दिया, ठीक है, और पेशेंट को बिठा के जिसने ओसीटी, आई थिंक सो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर ट्रेनिंग, जैसे मैं ये बताना चाहता हूँ कि यू शुड बी डूइंग इट योर सेल्फ, ओनली बाई डूइंग इट योर सेल्फ यू आर एबल टू नो वट हाउ द थिंग्स आर बीन डन। तो अभी आपने वो इसके तो बेसिकली आगे जब तक आप खुद नहीं करेंगे तो उस वक्त तक ये चीज़ें आपको कभी नहीं आती हैं। आई थिंक सो आई वुड रिक्वेस्ट ऑल सुपरवाइजर्स के एक बंदे को पर्सनली जाके हमें FFA एंड वी हैव स्टॉप डूइंग दीज काइंड ऑफ थिंग्स। आई थिंक सो हमारे ज़माने में इट वाज अ कंपलसरी, आई यूज्ड टू मेक श्योर कि जो भी ट्रेनी हो इट शुड गो देयर, इट शुड नॉट बी, जब हम थे ना तो हमारे ज़माने में हम उस अच्छा होता ये था कि इवन स्लिट लैंप और लेज़र जो होते थे वो HOD के बक्से के अंदर होते थे, जब मिलता नहीं था, नजर ही नहीं आते थे किधर पड़े। तो दैट टाइम इज गॉन नाउ, आई थिंक सो एवरीबॉडी शुड बी इन्वॉल्व, इट शुड बी, ही मे बी अ पैसिव लर्नर बट नोइंग दिस थिंग हाउ इट इज डन, आई थिंक सो इट वाज एन आई ओपनर फॉर मी आल्सो, जिसने मैंने खुद लर्न किया, लेकिन आई फाउंड आउट कि जब उधर बैठ के जब आप करते हो यू लर्न सो मैनी थिंग्स, और जो सारी चीज़ें जो ये मैंने बताई हैं इट्स जस्ट टेक्स 5 मिनट्स ऑफ दिस ऑल ऑब्जर्वेशन, जिसमें आपको ये सारी चीज़ें बताई जाती हैं, पहले आपने एंजियोग्राम का उसने दबाया, ये बटन दबाए, फिर ये पेशेंट को बिठाया गया, अब ये जो टोटल आपको ये टोटल मेरा ख्याल है 1.5 मिनट की स्लाइड है और वीडियो है जिसमें ये सारी चीज़ें हो जाती हैं। तो इसमें आपको पेशेंट बिठाया गया, उसकी आई को अलाइन किया गया, इंटरनल फिक्सेशंस होते हैं, जब वो बिल्कुल अलाइन हो जाएगा तो वो उसकी फ़ोटोग्राफ्स ले लेगा, फ़ोटोग्राफ्स ले के ये जैसे आपको देखेंगे उसकी स्ट्रक्चर है कि उसने एक हॉरिजॉन्टल एक वर्टिकल लेते हैं, इसी तरह से आई थिंक सो ये भी एक लिए ये लेके मेरा ख्याल है ये आपकी ये क्या आ गया, क्या बताया बोलो खुद, ओवरफ्लो आ गया, ठीक है ना, जिसमें ओवरले आ गया, जिसमें आपको पता चल रहा है कि जी ब्लड वेसल्स किधर किधर जा रही हैं, ये वो अभी बेसिकली इट इज़ जस्ट 2 सेगमेंट्स को लेकर कर, इसलिए दिस इज नॉट द करेक्ट वन, जब वो पूरा अपना कर लेगा तो जब वो उस वक्त पता चलेगा, तो ये अब आपको वो उसने बना लिया दो चीज़ों को उसके साथ जोड़ के 2 पिक्चर्स लेके। इसी तरह से उसके बाद वो अभी आपके ये करके नंबर 2 उसके बाद अभी ये डिस्क की कर लें, डिस्क को ले रहे हैं आप एनजीओ, डिस्क की भी एनजीओ होती है, ठीक है, एंड मैंने वो बताया नहीं अभी लेटेस्ट ट्रेंड ऑल्सो आ रहे हैं कि ओसीटी डिस्क के ऊपर आपके न्यू वेसल्स ऑन द डिस्क भी अभी पहचान सकते हैं और देख सकते हैं कि जिसमें मिनिमम जिसमें आपको नजर जिसमें आपको शक हो न्यू वेसल्स ऑन द डिस्क दे कैन बी वेरी इजली, एंड आई नॉर्मली डू गो फॉर दिस टेस्ट ऑल्सो के सी दे जैसे ही आपकी दोनों डिस्क आ गई। उसके बाद ये जब आपको ये भी ये डाटा आ गया तो नेक्स्ट आ जाएगा आप वो जो हमने कहा था ये देखें, ये एनजीओ की सारी रिपोर्ट आ गई, ये आपकी 4 लेयर्स आ गई, ये आपके स्ट्रक्चर आ गई और ये आपके वो जैसे सेगमेंटेशंस की वो पिक्चर आ गई, और जैसे मैंने बताया था इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि रेड और ब्लू ग्रीन लाइन्स आपकी जो है उसके हिसाब से आपने ये कर्सर वो चला रहा है किस लेयर से जा रहा है, ऊपर से गया वो नीचे तक आया, जब ऊपर गया तो वही ब्लड वेसल सुपरफिशियल आ गई, जब वो नीचे चला जाएगा तो दीज विल बी द विल गो इन टू द कोरॉइड, और ये आपके रेटना के ऊपर, सो जो भी आपकी लीजन है आप उसके ऊपर मार करके आप उसके ऊपर लेके जाएंगे, तो सो दैट दैट इज, सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आपका जो टेक्नीशियन है ही नोज व्हाट यू आर लुकिंग एंड यू टेल द टेक्नीशियन कि मैं किस एरिया का OCT कराना चाहता हूँ, एंड दिस इज ऑफ द मैक्युला। तो आई थिंक सो आई विल फिनिश ओवर हियर विद दिस थिंग के जो इसने मुझे ये सारा उसने जो बोला ना उसने मेरे से अच्छा बताया था बात सारी ये, तो एंड आई वुड से कि लर्निंग इज नॉट ओनली फ्रॉम द टॉप टू बॉटम, इट इज़ बेटर फ्रॉम बॉटम टू द टॉप, ठीक है। आई स्टिल रिमेंबर कि मैंने जो पहला माइक्रोस्कोप, आई स्टिल रिमेंबर आई वेंट टू इंग्लैंड, हमारे माइक्रोस्कोप उस जमाने में आई एम टॉकिंग अबाउट 86-87, तो भी माइक्रोस्कोप भी बड़े कम थे, तो मुझे उसने कंसल्टेंट ने कहा कि तू जाना माइक्रोस्कोप में जाके ना शाम को सिस्टर के साथ तलकात अच्छा पैदा कर, तो माइक्रोस्कोप नीचे लेके ना त्रोपे लेके सीखना शुरू कर, एंड देयर आई यूज्ड टू सिट एंड यूज्ड टू लर्न फ्रॉम द सिस्टर ऑफ द OT हाउ टू डू स्टिचेस, एंड आई थिंक सो लर्निंग इज नॉट ऑलवेज फ्रॉम द टॉप टू बॉटम, इट इज ऑलवेज इट इज बेटर फ्रॉम डाउन टू बॉटम। थैंक यू वेरी मच। आई होप देयर इज नो क्वेश्चन। We want to specify that it's a area. So it's still there for that year.
Oh, yes. Exactly. I'm saying there's no question about this thing. I'm saying it is, my whole lecture is not meant to say that it substitutes fundus Prosin angiogram. I still have a fundus Prosin angiogram, and that is my, jaise kehte hai na, mera, meri mohabbat hai wo, mera jehaz mein aaya hua hai. So they say we can't leave it. It is, there are a lot of things. Isi tarah se there are some conditions which are just specific to ICG also, which is not normally been done. Lekin FFA, OCT, OCT angio, these are all there to go together. And there are a lot of conditions, just special indications, jaise Meeraj Shah ne kaha ki, jahan apne agar apne laser karna hai, specific dekhna hai, jahan apne specific leak dekhni hai. Maine abhi tak limitations aur us pe baat nahi itni ki, kyunki itna time nahi tha, because everything has got such a vast thing, ki ji, har cheez ki limitations hai. OCT ye ki bhi limitations hai. Agar isme cataract zyada ho jaye, agar patient sar halata hai, uncooperative, ye sara test nakamma ho jata hai. Lekin all of these things saying ki they help you to come to a correct diagnosis. Aur abhi to aur disease pe kaam ho raha hai, lekin because it's a new frontier, that doesn't mean it is, it has taken over everything. No, not at all. So that is not the same. Yes. What I got your question is that periphery mein is it effective or not? No, it is not effective at all. Peripheral blood vessels mein abhi tak aapko even optos wagera jo hain, jo fundus Prosin angiogram jo latest aaj jo periphery mein deti hain, they are still the best option. Periphery dekh lenge. Lekin abhi jo latest machines aa rahi hain, jo abhi Soleus aa rahi hai, jisme now abhi scans, you normally jo scans maine optoview ke dikhaye, they are at 70,000 scans in a second. 70,000 स्कैन आती होती है. अभी जो मशीनें आ रही हैं वो 125,000 स्कैंस की आ रही हैं. एंड विद ये जो मैंने ज़्यादा फोटोग्राफ्स है, 3x3 या 6x6 मिलीमीटर्स के स्कूप्स हैं. अब वो इसे 8x8 लाइन पे लेके जा रहे हैं और वो आपको ऑलमोस्ट 100 डिग्री तक ले जाने की कोशिश कर रहे हैं. लेकिन स्टिल इट इज़ नॉट कमर्शियल वायबल एंड एब्सोल्युटली फाइन कि अगर आपने पेरिफेरी देनी है. इवन फंडस फ्लोरोसिन एंजियोग्राम जो हमारी पुरानी मशीन हैं वो आपको इतनी पेरिफेरी देते हैं. यू हैव टू हैव एन ऑप्टोस और जो हेडलबर्ग की दो मशीन हैं जिनमें आपको 100 डिग्री प्लस से आप देख सकते हैं. थ्री डी व्यूज देखें, ये मैंने इसको ऐसे जान के जिक्र नहीं किया. दिस ओनली जो है ना, अभी इसमें मैंने दो चीज़ें बात की. एक होती है स्वेप्सोस, एक होती है स्पेशल डोमेन. एक स्वेप्सोस जो होती है जिसमें आपका कोरॉइड ज़्यादा अच्छा नज़र आता है, ठीक है, वो मैंने इसमें जान के जिक्र नहीं किया कि ना हम हर चीज़ में जाए ना फिर टेक्निकली फंसते जाएंगे वो. लेकिन जब आप उसको कोरिलेट करते हैं, एक होती है बातें जो कंपनीज करती हैं, ठीक है ना. कंपनीज जब आप आएगी ना, वो आप कहेगा मेरी मशीन सबसे अच्छी है और दुनिया में ये अभी टॉप, ये आप टॉपकॉन की बात कर रहे हैं, ठीक है ना, वो थ्री व्यू देती है, ठीक है ना, हमने उसमें से देखा. उसके बाद जैसे ये बाकी हैं, लेकिन एंड ऑफ द डे देखा गया है कि ये, मैं अपनी नहीं बोल रहा कि मैं मदर साहब हूँ, मैं बहुत बड़ी बुलाऊँ, मैं आपको इंटरनेशनल ये जो मैंने लेक्चर्स उठाए हैं, दीज आर फ्रॉम द मास्टर्स ऑफ द मास्टर्स, मैंने जिनके जिन्होंने स्टार्ट करके उधर से उठा के लेके आए, दोज आर डूइंग डे इन डे आउट. तो उनका अपना है कि 3D इज़ नॉट समथिंग विच इज़, आप हमने कितनी बार ये शिदार बैठा हुआ क्रॉपिंग कर करके, जब ये ट्रेनी था इसको सुबह से लेकर शाम तक क्रॉपिंग कर रहा था, लेकिन क्या हमने उसे बेनिफिट लिया? टेक्निकली कोई बेनिफिट नहीं. बेनिफिट क्या कहते हैं जो है ना, वो OCT NGO का है, और OCT NGO के लिए आपको ये 3D ऑलमोस्ट ऑटोमेटिकली बन जाती है. लेकिन कुछ स्पेसिफिकली आप कहें कि जी 3D इज़ अ स्पेसिफिक रीज़न फॉर इट, आई डू नॉट थिंक सो. वी हैव नॉट बीन एबल टू, मैं आया नहीं, बल्कि आई वुड से दोज हु OCT करते हैं वो इस पर कोई इतना नहीं किया. अदरवाइज सारी मशीनें जो होती हैं ना वो उस तरह से 3D कर ले, उन किसी ने की, बिकॉज इट इज़ नॉट समथिंग विच इज, वो एक हर एक की अपनी एक मार्केटिंग है उसमें कर रहे हैं.